अस्सलाम वालेकुम गाइस, क्या हाल है सब लोगों का। यार अभी मैं एक जगह पे जा रहा हूँ, बहुत ज़बरदस्त जगह है, बहुत प्यारा फेस्टिवल होने वाला है। फेस्टिवल का नाम है फायरवर्क फेस्टिवल। हर साल जो है ना कोरिया के अंदर जैसे ही जो गर्मियाँ स्टार्ट होने वाली होती है ना, तो उसे एक्चुअली स्प्रिंग का नाम देते हैं, स्प्रिंग फेस्टिवल होता है, और वो होता है एक्चुअली फायरवर्क फेस्टिवल होता है। और जो है दुनिया की 5वीं बड़ी बिल्डिंग है, लोटे टावर कहते हैं उसे, शायद आप लोगों ने देखी भी हो मेरी किसी और वीडियो में। तो जो दुनिया की 5वीं बड़ी बिल्डिंग और कोरिया की सबसे बड़ी बिल्डिंग, वहाँ पे ये फेस्टिवल होता है। और अगर आप लोगों ने देखा हो बुर्जुल खलीफा के जो है ना न्यू ईयर पे जो जिस टाइप का फेस्टिवल होता है, एग्जैक्टली उसी तरह का ये बिल्डिंग के जो है ना बाहर होंगे जो आतिशफ़शां होगी वो होगा। तो हम लोग अभी जाके देखते हैं कि वो क्या सीन है वहाँ पे। तो गाइस लाइक अभी मैं एक्चुअली बहुत ज़्यादा थका हूँ, शायद नज़र भी आ रहा हो मुझे। मैं सुबह गया था एक जगह पे, वहाँ पे मुझे जो है ना क्या नाम है इंटरव्यू था मेरी किसी जगह पे एक टीवी शो के लिए। तो उससे मैं सिर्फ 3 घंटे सोया हूँ रात को मैं जो है ना 4 बजे सोया था, सुबह 7 बजे उठ गया था और बहुत बुरा हाल हुआ है। लेकिन क्योंकि ये फेस्टिवल साल में एक दफ़ा आता है तो मैंने कहा यार मैं लाजमी जाऊँगा, लाजमी अटेंड करूँगा। तो खैर अभी जा रहा हूँ मैं उस फेस्टिवल के लिए। तो आप लोग देखिएगा बहुत ज़्यादा क्राउडेड होता है वहाँ पे, बहुत ज़्यादा रश होता है। और इवन जो है ना जो बिल्डिंग है उसके इर्द गिर्द जितने भी क्रॉस सेक्शंस होते हैं जहाँ सड़कें वगैरह होती हैं वो सारी बंद कर देते हैं 2-3 घंटों के लिए। तो चलते हैं अभी जाके दिखाता हूँ आप लोगों को कितना ज़बरदस्त फेस्टिवल है और कितना ज़्यादा रश होगा। लेट्स गो।